बर्तमान बड़ खबर पाणीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट। तांडव रचुची बात्या सितरांग टलिनी बात्या विपद। बांग्लादेश रे घूर्णिबात्या सितरांगर तांडव 1 कोटी घर अंधार रे विभिन्न स्थान में 35 रु ऊर्ध मृत जोगाजोग विच्छिन्न। सेपटे राज्य को आसूची पुणी एक लघुचाप पुणी होई पारे प्रबल वर्षा नवेम्बर को सावधान। एपटे खसुची पारद बढ़ुची शीत तेज आग को पुणी लघुचाप आणिबो कि बात्या। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिमा क्रिएशंस पेज। तेज याक नहीं संपूर्ण डिटेल्स इनफॉरमेशन जानिबा ता पूर्व वीडियो को लाइक करे सहित अलग सांग साथी मान को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुचंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेज निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेज घूर्णिबात्या सितरांग जोगो बांग्लादेश रे अन्य 35 जनकर मृत्यु होइछे। अनेक घर भांगी रुची जाइथा बेले बड़ बड़ गछ उपुड़ी विद्युत खुंट और सड़क जोगाजोग विच्छिन्न होइछे। गतकाली उपकूलवर्ती जिला मानकरे पाखापाखि 1 कोटी घर को विद्युत जोगाण प्रभावित होइथिला। तेबे प्रथम येलो खबर कागज रिपोर्ट अनुसार गतकाली संध्या 6टा सुधा 64 रु 16 प्रशासनिक जिले में मोट 35 रु ऊर्ध जनकर मृत्यु होता नहीं सूचना मिली। तेबे घूर्णिबात्या सितरांग गत मंगलवार भोर बांग्लादेश उपकूल को पहुंची पर दुर्बल होइथिला किंतु तार गति एवं तीव्रता कमी नथिला। तेबे घूर्णिबात्या जोगो अनेक घर भांगी जाइथा बेले विद्युत खुंट उपुड़ी पड़ी जाइछे। विभिन्न स्थान में गछ पड़ी रास्ता अवरोध करिछे फल विस्तीर्ण अंचल को जोगाजोग प्रभावित होइछे। तेबे मंगलवार उपकूलवर्ती जिलार निकटवर्ती जिला को विद्युत जोगाण प्रभावित होइछे। सरकारी भावे एपर्यंत बात्या जोगु 16 जनकर मृत्यु स्पष्ट कर जाइथा बेले अन्य गुडी को निखोज सूचित कर जाइछे। तेबे ट्रॉपिकल साइक्लोन सितरांग बांग्लादेश उपकूल को बढ़िबा पूर्व अधिकारी माने विपद संकुल अंचल रे बसवास करुवा लक्ष लक्ष लोकंको सुरक्षित स्थान को पठाई सारिथिले। या सत्ते एते संख्यक लोकंक मृत्यु को दुर्भाग्यजनक कहा जाइछे। तेबे एबे बांग्लादेश पर तांडव आसाम रचुचे एवं भारतमान होइछि बात्या। सेपटे आसुची आग को आउ एक लघुचाप नवेम्बर होई पारे प्रबल वर्षा। एपटे राज्य में पड़िलानी शीत 23 शहर रातिर तापमात्रा 20 डिग्री तले रेकर्ड। तेबे राज्य में पड़िलानी शीत 23 शहर राति तापमात्रा 20 डिग्री तले रेकर्ड होइछे। कंधमाल जिलार जी उदयगिरी 12.4 डिग्री एवं कोरापुट सिमिलीगुड़ा 12.9 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होइछे। दारिंगबाड़ी 13.5 डिग्री कोरापुट 14.5 डिग्री छत्रपुर सोनपुर बौद्ध फुलबाणी ठारे रात्र तापमात्रा 15 डिग्री रेकर्ड कर जाइछे। मयूरभंज जिला करंजिया उपखंड रे पाद थापिछि शीत रात्रि खसुची तापमात्रा। कुहुड़ी भी पड़िलानी। करंजिया उपखंडर श्रीकुली ररुआ अंचल रे प्रबल कुहुड़ी पड़िछे। किछि स्थान रे रास्ताघाट भी दृश्यमान हेउनी। ठंडारू रक्षा पाइबाकू लोके निया पई देउछंती। तेबे 30 तारिख जाए पाग सुखिला रही बेले पुणी नवेम्बर को सावधान। नवेम्बर को आउ एक लघुचाप नहीं सतर्क सूचना। 31 और 1 तारिख में दक्षिण ओडिशार किछि स्थान में मध्यमरू प्रबल धरण वर्षार सूचना।